Assalamu alaikum. Today we will discuss about heart sounds. Heart sound produced by mechanical activities on each cardiac cycle. फर्स्ट पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट ये है कि ये जब फ्लो ऑफ ब्लड होगा कार्डियक चैम्बर के ज़रिए तब ये प्रोड्यूस होंगी। इसके दो मेन पॉइंट और ये हैं कि ये हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती हैं, जब कार्डियक मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तब प्रोड्यूस होंगी। दूसरा ये है जब कार्डियक वेव्स क्लोज होंगे तब ये हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी। कार्डियक वेव्स जो है ये इसका मतलब ये है कि वेव्स का बेसिकली पर्पज़ ये होता है कि ये ब्लड को अनडायरेक्शनली फ्लो होने से रोकती है, यानी कि प्रॉपर एक डायरेक्शन होती है ब्लड की कि ये उसको वहाँ पर ले जाती है। यानी कि अगर इसका वन लाइनर कॉन्सेप्ट पढ़ें क्लोजर ऑफ कार्डिक वेल तो इट प्रिवेंट ब्लड फ्रॉम बैक एंड फोर्थ फ्लो। दूसरा पॉइंट है हेयर बाय ईयर नियर टू चेस्ट बाय स्टेथोस्कोप रिकॉर्डेड बाय ग्राफिकल, यानी इसको हम स्टेथोस्कोप से मतलब सुन सकते हैं और ये ग्राफिकली रिकॉर्ड हो जाती है। उसके बाद टाइप्स ऑफ हार्ट साउंड, चार तरह की हार्ट साउंड्स होती हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड जिसे हम कहते हैं, सेकंड हार्ट साउंड, थर्ड हार्ट साउंड एंड फोर्थ हार्ट साउंड। और फर्स्ट हार्ट साउंड बेसिकली होता है क्लासिकल हार्ट साउंड होते हैं और इसको हम सिर्फ स्टेथोस्कोप के जरिए सुन सकते हैं। और सेकंड हार्ट साउंड जो होता है लब्ड अप इसकी वॉइस होती है। और थर्ड हार्ट साउंड जो है इसका माइल्ड साउंड होता है। माइल्ड साउंड मीन मतलब इन बिटवीन, ना कोई मतलब बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम होती है ना ही बहुत ज़्यादा कोई लो होती है। माइल्ड साउंड यानी बिटवीन होती है। और नॉट हेयर्ड बाय स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप से नहीं सुन सकते थर्ड हार्ट साउंड को, और ये जस्ट माइक्रोफोन से हम सुन सकते हैं। उसके बाद है फोर्थ हार्ट साउंड। फोर्थ हार्ट साउंड बेसिकली इनऑडिबल होता है, इनऑडिबल होता है लेकिन सिर्फ हम इसको सुन सकते हैं पैथोलॉजिकल कंडीशंस में। पैथोलॉजिकल कंडीशन मीन अगर कोई हार्ट की प्रॉब्लम है या कोई हार्ट डिजीज़ है तब इसको हम सुन सकते हैं। और इसकी लो पिच होती है और ये सॉफ्ट साउंड होता है। जब इसको हम मतलब पैथोलॉजिकल कंडीशन में सुनते हैं तो सॉफ्ट साउंड होता है और इसकी लो पिच होती है। तो ये तो हमारा हार्ट साउंड्स का जस्ट इंट्रोडक्शन और इसके थोड़े से मेन पॉइंट। बाकी हम जो है इसको अगर नेक्स्ट वीडियोज़ में वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे।